Good morning, everyone. Last class we had done a few practical problems from the head income from salaries. Today we will practice few more problems, right? Okay. So we had done 1, 3 and 4. So now we'll do 5, 6, 7 today. Okay. So from the following details, find out the salary chargeable to tax for the assessment year 24-25. Assuming he exercises the option of shifting out of the default tax regime. Now, what is the default tax regime? Default tax regime is a new tax regime and I am shifting out of that. It means I am following old tax regime. Right? So under the old tax regime, you know that you will get exemptions. ठीक है, चलिए. Mr. X is a regular employee of Rama & Co. in Gurgaon. He was appointed on 1/1/23 in the scale of 20,000, 1,000, 30,000. Now, I will explain you. This is salary under the graded system. Yeh main aapko explain karunga. Salary under the graded system. This I will explain you. No worries. Right? Basically, in the first year, your salary will be 20,000 and every year the increment will be 1,000, right? It is sort of this. And ye kab tak chalega? 30,000 jab tak aapka salary nahi ho jata. And uske baad aapko naya grade provide kiya jayega. He is paid 10% DA and bonus equivalent to 1 month pay based on the salary of March every year. March mein jo salary hoga, uske hisab se aapko bonus milega. He contributes 15% of his pay and DA towards his recognized provident fund and company contributes the same amount, right? DA forms part of retirement benefits, no problem. Employer contribution will be exempted up to extent of 12% of salary. He is provided free housing facility, rent free accommodation diya gaya, which has been taken on rent by the company. It means 15% of salary or rent paid, whichever is. Hire will be taken as the perquisite value for their RFA. He is also provided with following facilities. Facility of laptop, I told you, if employer provides computer laptop for use, perquisite value is nil. Company reimburses the medical treatment bill of his brother of 25,000 who is dependent on him. Let's see whether this perquisite is taxable or exempted. Monthly salary of 1,000 of a house figure is reimbursed by the company. No worries. Again, this is a perquisite. A gift voucher of 10,000 on the occasion of marriage anniversary. Gift is also a perquisite. We'll see. Conveyance allowance of 1,000 per month is given by the company towards actual reimbursement of conveyance spent on official duty. I told you that fee allowances is exempted up to the amount incurred for official purpose. He is provided personal accident policy for which the premium is 5,000 is paid by the company. He is getting telephone allowance, right? Chaliye. So, bahut simple sa problem hai. So, first of all, humko iska salary nikalna hai previous year 23-24 ka. First of all, I will calculate salary in ka previous year 23-24 ka. Theek hai, uske baad accordingly we will move. आइए
स्टेटमेंट। अच्छा उसके पहले लेट अस डू प्रिपेयर फ्यू नोट्स। नोट वन, सैलरी अंडर ग्रेडेड सिस्टम। सो 1/1/23 इज द अपॉइंटमेंट, दैट इज 20,000-1,000-30,000। वॉट डज इट मीन? दैट इज फ्रॉम 1/1/23 से लेके एक साल तक हमारा सैलरी होगा 20,000 पर मंथ, और 1/1/24 से लेके 31/12/24 हमारा सैलरी होगा 21,000 पर मंथ, 1/1/25 से लेके 31/12/25 तक हमारा सैलरी होगा। नाउ वी नीड फ्रॉम 1 अप्रैल 23 से लेके 31 मार्च 24, 1 अप्रैल 23 दिस पोर्शन, एंड अप टू 31 मार्च 24। सो बेसिक सैलरी फॉर द प्रीवियस ईयर 23-24 इज, आउट हियर इट इज 9 मंथ्स, ईयर में 3 मंथ्स। सो 20,000 × 9 + 21,000 × 3, राइट? सो दिस इज कमिंग टू 2,43,000। एंड मार्च का सैलरी इज 21,000, ठीक है? डन। ये कब तक चलता रहेगा? जब तक आपका सैलरी 30,000 नहीं पहुंच जाता। वंस द 30,000, फिर नया ग्रेड सिस्टम प्रोवाइड होगा। स्टेटमेंट शोइंग कंप्यूटेशन ऑफ income from salaries, कोई आया है? यश को बोलो, बता देगा। सबसे पहला बेसिक, नोट वन फुल्ली टैक्सेबल, देन अलाउंसेस में वी हैव डियरनेस अलाउंस। नाउ माई डियर फ्रेंड, डियरनेस अलाउंस इज ऑल्सो फुल्ली टैक्सेबल, आप लोगों को मालूम है। डियरनेस अलाउंस भी फुल्ली टैक्सेबल होता है। क्लियरली बोला है 10% ऑफ बेसिक। उसके अलावा अदर अलाउंसेस, अदर अलाउंसेस में क्या क्या है?
देखना पड़ेगा, बोनस बाद में आ जाएगा। ये परक्यूजिट है, दिस इज परक्यूजिट, रीइंबर्समेंट हुआ है ना, दिस इज ऑल्सो परक्यूजिट, ये भी रीइंबर्समेंट हुआ है। एनी काइंड ऑफ फैसिलिटी दैट इज प्रोवाइडेड एंड रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल एक्सपेंडिचर, ये दोनों परक्यूजिट आता है। इरेस्पेक्टिव ऑफ एक्सपेंडिचर, इफ आई गिव यू फिक्स्ड अमाउंट दैट इज अलाउंस। तो सिंपली इफ आई टेल यू, अलाउंस का मतलब होता है फिक्स पेमेंट बाय एम्प्लॉयर टू एम्प्लॉई। एंड परक्विजिट इधर फैसिलिटी और रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल एक्सपेंस। सो दिस इज फैसिलिटी, दिस इज रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल एक्सपेंस, दिस इज ऑल्सो रीइंबर्समेंट, दिस इज ऑल्सो परक्यूजिट, दिस इज अलाउंस। आई एम गिविंग यू 1000 पर मंथ विच यू आर स्पेंडिंग। फॉर कन्वेंस फॉर ऑफिशियल पर्पज, सो ट्रेवलिंग कन्वेंस इफ आई स्पेंड इट फॉर ऑफिशियल पर्पज, इट इज फुल्ली एग्जेम्प्टेड। दिस इज परक्विजिट, दिस इज अलाउंस। ठीक है, सो वी हैव कन्वेंस अलाउंस 1000 इंटू 12 लैक्स एग्जेम्प्टेड सिंस इनकर्ड फॉर ऑफिशियल ड्यूटी। टेलीफोन, आई टोल्ड यू एनी अदर अलाउंस जिसके बारे में मैंने आपको कुछ बताया नहीं है वो फुल्ली एक टैक्सेबल होगा। सो बेसिक हो गया, अलाउंसेस हो गया। नाउ मॉनिटरी पेमेंट्स, मॉनेटरी पेमेंट्स में हमारा बोनस आएगा। मार्च का बेसिक कितना है? मार्च का बेसिक 21,000 है, तो उतना ही हमारा बोनस हो जाएगा। क्वेश्चन में बोला है नेक्स्ट वी हैव परक्यूजिट्स, परक्यूजिट वैल्यू ऑन यूज ऑफ लैपटॉप। इट इज एग्जेम्प्टेड। ठीक है, सबको समझ में आया? लैपटॉप अगर यूज में देंगे तो इट इज एग्जेम्प्टेड।
ठीक है ना, कितना परक्यूसिट है देखो, दिस इज डन। रेंट फ्री अकोमोडेशन का करेंगे हम लोग, दिस इज रेंट फ्री अकोमोडेशन RFA, दिस इज रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड, वी विल डू दैट, नो वरीज। ठीक है, ये वाला जो मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए कंपनी ने रीइंबर्स किया, ये टैक्सेबल होगा। हालांकि कुछ कुछ केसेस में मैं आपको दिखाऊंगा कि मेडिकल परक्यूजिट्स में एग्जेम्पशन है, राइट, दैट आई विल एक्सप्लेन यू इन अपकमिंग क्लासेस, बट एज ऑफ नाउ दिस इज फुल्ली टैक्सेबल। दिस इज मेडिकल परक्यूजिट्स, 25,000 फुल्ली टैक्सेबल, देन रीइंबर्समेंट ऑफ हाउसकीपर सैलरी, दिस इज ऑल्सो फुल्ली टैक्सेबल, 1,000 × 12, सब लाइन से देखना है। ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, गिफ्ट मैंने बोला था 5,000 तक एग्जेम्प्टेड होगा, उसके ऊपर रहेगा तो पूरा टैक्सेबल, राइट। गिफ्ट वाउचर 10,000 अप टू 5,000 होगा, राइट, तो इट विल बी एग्जेम्प्टेड, इफ इट इज एक्सीडिंग फुल्ली टैक्सेबल। ये टैक्स फ्री परक्यूजिट है, अगर आपने मेरा कोई मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया है या एक्सीडेंटल इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया है, राइट, सो दिस टाइप ऑफ परक्यूजिट इज फुल्ली एग्जेम्प्टेड। पेड बाय एम्प्लॉयर, दिस इज एग्जेम्प्टेड। अब बच क्या गया,
परक्यूसिट वैल्यू ऑफ रेंट फ्री अकोमोडेशन नोट टू, थोड़ा सा जगह छोड़ के अपन बनाएंगे नीचे, परक्यूसिट वैल्यू ऑफ रेंट फ्री अकोमोडेशन राइट, सॉरी आई टोल्ड हायर, इट विल बी लोअर, लोअर ऑफ 15% ऑफ सैलरी और रेंट पेड बाय एम्प्लॉयर, राइट। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो लाइसेंस फी फेयर रेंट इज टैक्सेबल। अदर एम्प्लॉय के केस में देखना पड़ेगा मालिक का खुद का एकोमोडेशन दिया है मालिक ने एम्प्लॉय को या भाड़े पे लेके दिया, खुद का दिया तो पॉपुलेशन 15%, 10%, 7.5%, और अगर लेकर दिया है रेंट पे तो 15% ऑफ सैलरी और रेंट पेड विच एवर इज लोअर। यहां पे सैलरी का मीनिंग थोड़ा बड़ा होता है, मैंने आपको बताया था, यहां सैलरी मीन्स बेसिक प्लस ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस प्लस ऑल मॉनिटरी पेमेंट्स, इसमें परक्यूजिट्स नहीं आता, इसमें परक्यूजिट्स नहीं आएगा। सो इट इज लाइक दिस, लोअर ऑफ 15% ऑफ सैलरी बेसिक प्लस ऑल अलाउंसेस, दिस इज डियरनेस अलाउंस, दिस इज टेलीफोन अलाउंस, दिस इज कन्वेंस अलाउंस प्लस मॉनिटरी पेमेंट्स, और रेंट पेड इज 10,000 पर मंथ इंटू 12, सो दिस इज 15%, व्हाट्स द टोटल, ओ माय बैड माय बैड माय बैड, दिस टेलीफोन इज 6,000 आई गेस, रेंट फ्री अकोमोडेशन में जो सैलरी का मीनिंग होता है उसमें बेसिक लेते हैं, सारा अलाउंसेस लेंगे टैक्सेबल वाला, सारा मॉनिटरी पेमेंट्स लेंगे, बोनस कमीशन ये सब आता है मॉनिटरी पेमेंट्स में, सो 294,300 और 1,20,000, सो लोअर यही आएगा, कितना आ रहा है 44,145, ओके सो 44,145 इज द लोअर अमाउंट। डन, एम्प्लॉयर कॉन्ट्रीब्यूशन टू रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड,
राइट, कितना परसेंट कंट्रीब्यूट किया है? फिफ्टीन परसेंट ऑफ बेसिक प्लस डीए। नाउ एग्जेम्पशन जब निकालेंगे तो भी 12% ऑफ बेसिक प्लस डीए, क्योंकि यहां पे बोल दिया डीए इज फॉर्मिंग पार्ट। आज कंट्रीब्यूशन भी 15% ऑफ बेसिक प्लस डीए, और एग्जेम्पशन में जो सैलरी का मीनिंग है उसमें भी बेसिक प्लस डीए है, तो कैन आई से दैट 3% इज टैक्सेबल स्ट्रेट अवे? बेसिक 243, 24,300, टू सिक्सटी सेवन थ्री हंड्रेड, ओके okay। सो यू कैन डू लाइक दिस ऑल्सो, नो प्रॉब्लम। 15% ऑफ 267,300 लेस एग्जेम्प्टेड ऑल्सो 12% ऑफ 267,300। सो अल्टीमेटली 3% इज टैक्सेबल या? ये टोटल मैं यहां लिख रहा हूं, टू फोर्टी थ्री, ये सब ऐड करो, कितना आ रहा है बोलो? सैलरी में ऐसा ही आएगा, हर एक लाइन का एक यहां पे आ गया, कितना? 393,664, 393,464, 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा, 343,464।
डन। चलिए थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं, अपने कर लेंगे, इंपॉर्टेंट। प्लीज गिव अ रीडिंग, प्रॉपर रीडिंग, अच्छे से पढ़िए। यू आर रिक्वायर्ड टू कंप्यूट इनकम फ्रॉम सैलरी ऑफ मिस्टर राजा अंडर डिफॉल्ट टैक्स रिजाइन फॉर द ईयर 2023-2024। ही रिटायर्ड ऑन दिस डेट, दिस डेट इज वेरी इंपॉर्टेंट, मीन्स ड्यूरिंग द करेंट ईयर ही डिड नॉट रिसीव बेसिक फॉर 12 मंथ्स, ओनली 9 मंथ्स ऑफ सर्विस ही हैज रेंडर्ड इन करेंट मंथ, करंट ईयर सॉरी, ये जो फाइनेंशियल, ये जो प्रीवियस ईयर 23-24 है, दिस इज अप्रैल 23, दिस इज मार्च 24। दिसंबर ही रिटायर्ड, तो 9 मंथ्स करंट ईयर ही हैज वर्क। हिज टोटल सर्विस इज 25 ईयर्स 9 मंथ्स, ठीक है। ही वॉज इन अ प्राइवेट कंपनी, ही वॉज पेड अ सैलरी ऑफ 25,000 पर मंथ, हाउस रेंट अलाउंस ऑफ 6,000 पर मंथ, एंड ही पेड रेंट ड्यूरिंग हिज टेन्योर। बड़ा भाड़ा का घर में रहता था तो एचआरए का एग्जेम्पशन मिलेगा, भाड़ा का घर में रहने से एचआरए का एग्जेम्पशन मिलेगा। बट माई डियर फ्रेंड, सिंस ही इज अंडर डिफॉल्ट टैक्स रिजाइन, डिफॉल्ट टैक्स रिजाइन मीन्स
ही इज अंडर न्यू टैक्स रिजाइन, तो इन दैट केस ही वोंट गेट एनी एग्जेम्पशन. अगर ओल्ड टैक्स रिजाइन होता तो एग्जेम्पशन मिलता. नो एग्जेम्पशन अंडर न्यू टैक्स रिजाइन, सो हेंस इट विल बी फुल्ली टैक्सेबल. दिस इंफॉर्मेशन इज इररिलेवेंट फॉर अस, दिस इंफॉर्मेशन इज इररिलेवेंट फॉर अस. ही रिसीव्ड ग्रेच्युटी, ही रिसीव्ड लीव सैलरी, he received pension. Now exemption available in both the tax regime. Exemption available in both the tax regime, yes or no? क्योंकि वंस ही हैज रिटायर्ड सो ही विल गेट ग्रेच्युटी, लीव सैलरी, एनकैशमेंट, पेंशन. गिफ्ट वाउचर एग्जेम्प्टेड. Now his colleague has gifted him. Not provided by employer. Not an income. सैलरी इनकम में वही आएगा जो एम्प्लॉयर देगा. कलीग देने से क्या होता है, एम्प्लॉयर जो गिफ्ट वाउचर दिया वो तो एग्जेम्प्टेड हो जाएगा. राइट, दैट्स इट. और कुछ है ही नहीं, छोटा सा सम है. तो बेसिकली इसमें ग्रेच्युटी एग्जेम्पशन हम लोग सीखेंगे. ही इज कवर्ड अंडर पेमेंट अंडर ग्रेच्युटी एक्ट. लीव एनकैशमेंट है, पेंशन है, उसमें कुछ कम्यूट भी हुआ है, देख लेंगे. आइए तो एक सॉर्ट ऑफ रिवीजन हो जाएगा ना हमारा. स्टेटमेंट शोइंग कंप्यूटेशन ऑफ इनकम फ्रॉम सैलरीज.
बेसिक पच्चीस हजार महीना और 9 महीने का ही होगा। हाउस रेंट अलाउंस 6,000 करके 9 महीना फुल्ली टैक्सेबल अंडर न्यू टैक्स रिजाइन। परक्यूजिट्स एग्जेम्प्टेड बिकॉज इट इज वर्थ 5,000। मोबाइल फोन नॉट एन इनकम बिकॉज दिस इज नॉट गिफ्टेड बाय एम्प्लॉयर। नाउ वी हैव रिटायरमेंट बेनिफिट्स। हाउ मच इज ग्रेच्युटी रिसीव्ड। थ्री लाख फिफ्टी। लेस लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग इज एग्जेम्प्टेड। एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड इज 350। दिस इज कवर्ड अंडर ग्रेच्युटी। तो मंथ इज ऑफ 26 डेज। सैलरी एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट इज 25 इंटू नंबर ऑफ कंप्लीटेड ईयर्स और पार्ट देयर ऑफ इन एक्सेस ऑफ 6 मंथ्स। सो 25 साल 9 महीनों को अपन 26 साल लेंगे। फिफ्टीन बाई 26 इंटू 25,000 सैलरी एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट। बेसिक है नहीं ना यहां पे। सैलरी का मीनिंग होता है बेसिक प्लस डीए। तो ओनली बेसिक लिया, डीए है नहीं। इंटू नंबर ऑफ कंप्लीट एरियाज ऑफ पार्ट देयर ऑफ इन एक्सेस ऑफ 6 मंथ्स।
लीव सैलरी रिसीव्ड 3,15,000, एक्चुअल अमाउंट रिसीव 3,15,000, मैक्सिमम लिमिट 25 लाख, लास्ट 10 मंथ्स टोटल सैलरी, सो दिस इज 25,000 इंटू 10, लीव एंटाइटलमेंट ऑन द बेसिस ऑफ मैक्सिमम 30 डेज, यू कैन राइट कैश इक्विवेलेंट ऑफ लीव स्टैंडिंग एज पर आईटी रूल्स, सो कंप्लीटेड ईयर इज 25, एम्प्लॉयर प्रोवाइडेड 30 डेज, नो प्रॉब्लम। मैक्सिमम इज ऑल्सो 30 एंड ही हैज एक्यूमुलेटेड लीव ऑफ 15 डेज, इट मीन्स अवेल्ड इज ऑल्सो 15। He had accumulated leave of 15 days per annum. इतना लीव बचा हुआ है, तो availed is also 15. सो 25 साल, एम्प्लॉयर बोलता है 30, इनकम टैक्स रूल भी बोलता है 30, अगर एम्प्लॉयर बोलेगा 40 नहीं चलेगा, मैक्सिमम 30 लेंगे, सो टोटल 750 डेज लेस अवेल्ड, 25 ईयर्स का 15 डेज करके इट्स अवेल्ड, सो दिस इज लीव स्टैंडिंग एज पर आईटी रूल्स। तो 375 डेज डिवाइडेड बाय 30,
एंड एवरेज सैलरी इज 250 डिवाइडेड बाई 10। यहां जो 10 महीने का टोटल लिया गया उसी से एवरेज निकाल लेंगे। लीव एंटाइटलमेंट होगा मैक्सिमम 30 डेज, मालिक भी 30 डेज दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 750 दिन लीव होना चाहिए, 15 इज एक्यूमुलेटेड लीव, तो 15 इज अवेल्ड, सो 25 यहां पे पार्ट देयर ऑफ नहीं लेते अपन, तो 375 डेज का पैसा आपको मिलेगा डिवाइडेड बाय 30, तो नंबर ऑफ मंथ्स एंड मंथली सैलरी आ जाएगा कितना 312500। सो लिस्ट ऑफ द फॉलोइंग इज 2,50,000, सो 65,000 इज टैक्सेबल। दिस इज माई नंबर ऑफ मंथ्स एंड दिस इज ठीक है, सो ग्रेच्युटी का हो गया, लीव सैलरी हो गया, अनकम्यूटेड पेंशन फुल्ली टैक्सेबल है, ₹5,000 पेंशन फिक्स हुआ है, फरवरी में मैंने 60%, तो जनवरी आई विल गेट 5,000, फेब आई विल गेट ओनली 40%, मार्च आई विल गेट ओनली 40%। ₹5,000, ₹2,000, ₹2,000, this is Jan, Feb 40%, March also 40%, so monthly pension 9,000 fully taxable. Now we have commuted pension. Gratuity मिल रहा है ना, तो 1/3 of full commuted exempted होगा, ₹3,00,000 कम्यूट कराया 60% था ये,
तो पूरा कम्यूट कराता तो 5 लाख मिलता, इसका 1/3 एग्जेम्प्टेड होगा, 166667, सो टैक्सेबल इज 133333। सो दिस इज ग्रॉस इनकम फ्रॉम सैलरीज। नाउ स्टैंडर्ड डिडक्शन तो दोनों में ही मिलता है 50,000 का, नया हो चाहे ओल्ड हो। सो 225 प्लस 54 प्लस नील प्लस 65 प्लस 9 प्लस 1,33,333। कितना 486333, तो 436333। चलिए नेक्स्ट, नंबर 7। मिस आकांक्षा है, सैलरीड एम्प्लॉय फर्निशेस दी फॉलोइंग डिटेल्स फॉर द फाइनेंशियल ईयर 23-24। नाउ दिस इज टैक्सेबल, टैक्सेबल, टैक्सेबल। एंटरटेनमेंट अलाउंस टैक्सेबल। मेडिकल एक्सपेंसेस रीइंबर्समेंट, आई टोल्ड यू देर आर सम एग्जेम्पशंस, वी विल टॉक अबाउट दैट लेटर, बट प्रेजेंटली इट इज टैक्सेबल। प्रोफेशनल टैक्स 50% इज पेड बाय एम्प्लॉयर। नाउ क्वेश्चन में बोल दिया है
यू आर अंडर डिफॉल्ट टैक्स रिजाइम, क्वेश्चन पढ़ लीजिए। मतलब न्यू टैक्स रिजाइम, नॉटी न्यू टैक्स रिजाइम में हाउस रेंट अलाउंस का, लीव ट्रैवल कंसेशन, चिल्ड्रन एडुकेशन अलाउंस, चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस, इन सब चीज का एग्जम्पशन नहीं मिलता है। रिटायरमेंट बेनिफिट्स ओल्ड और न्यू में सेम है। फर्दर एंटरटेनमेंट अलाउंस गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केस में ही मिलता है डिडक्शन नीचे, प्रोफेशनल टैक्स का नीचे डिडक्शन, ये सब न्यू टैक्स रिजाइम में नहीं मिलता है। सो नाउ द पोजिशन इज लाइक दिस, प्रोफेशनल टैक्स जो 50% एम्प्लॉयर दिया है, 50% टैक्सेबल बट नो डिडक्शन अंडर न्यू टैक्स रिजाइम होता था ना। ऊपर खाली एम्प्लॉयर जो पे करेगा वो टैक्सेबल होगा, बट नीचे डिडक्शन मिलता था स्टैंडर्ड डिडक्शन के नीचे, वो नहीं मिलेगा न्यू टैक्स रिजाइम में। राइट मैंने बताया था हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस प्रीमियम, ये एग्जेम्प्टेड होता है। गिफ्ट 5000 के ऊपर है टैक्सेबल हो जाएगा। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम एम्प्लॉयर पे किया टैक्सेबल होगा, ये एग्जेम्प्टेड परक्यूजिट नहीं है। एग्जेम्प्टेड परक्यूजिट में कौन कौन सा आएगा? एक्सीडेंटल इंश्योरेंस प्रीमियम, हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम, लैपटॉप यूज में दिया एग्जेम्प्टेड है, चिल्ड्रेन ऑल्सो यूजिंग, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बड़ा गाड़ी है, बिग कार, तो बड़ा गाड़ी होने से क्या होगा, पाटली पाटली है 2400, ड्राइवर का 900, तो 3300 पर मंथ इंटू 12, क्रेडिट कार्ड भी टैक्सेबल जो बिल मैंने रीइंबर्स किया है। That's it. कुछ तो नहीं है सब में, so quickly we will do it. बेसिक पूरा टैक्सेबल है, डियरनेस अलाउंस पूरा टैक्सेबल है,
एंटरटेनमेंट अलाउंस टैक्सेबल है लेकिन गवर्नमेंट एम्प्लॉय का नीचे डिडक्शन मिलता है बट न्यू टैक्स एग्जाम में नहीं मिलेगा। पहला बात तो मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूं भी नहीं इस केस में। मॉनिटरी पेमेंट कमीशन परक्यूजिट्स मेडिकल एक्सपेंसेस रीइंबर्समेंट टैक्सेबल प्रोफेशनल टैक्स पेड बाय एम्प्लॉयर ओनली 50% ऑफ 4000 नीचे डिडक्शन नहीं मिलेगा। गिफ्ट वाउचर 10,000 से ज्यादा है टैक्सेबल। लाइन से सारा क्वेश्चन पढ़ रहा हूं मैं। एलआईसी वाला टैक्सेबल होगा। परक्यूजिट वैल्यू ऑन यूज ऑफ लैपटॉप नील दिस इज एग्जेम्प्टेड। यूज ऑफ मोटर का पाटली पाटली है गाड़ी मालिक का खर्चा भी मालिक का 2400 ड्राइवर भी है 900 ऐड होगा इंटू 12 39600
What is the total? कितना 12 26 600 स्टैंडर्ड डिडक्शन खाली मिलेगा। ठीक है, चलिए। सो रिमेनिंग पोर्शन जो है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर कर लेंगे। वी आर लेफ्ट विथ लीव ट्रैवल कंसेशन, मेडिकल परक्विजिट्स एंड फ्यू टॉपिक्स हियर एंड देयर। ओके, चलो, बाय बाय। प्रैक्टिस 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 एट होम।